तो नसीम भाई हमारे पास आए हैं जो कि लकी ड्रॉ देखते हुए आए हैं। भाई को हमने जो है वो वॉशिंग मशीन फाइनेंस करके दिया है। भाई जो वॉशिंग मशीन आपने फाइनेंस कराया कितनी डाउन पेमेंट कराई? 2,500 रुपए। 2500 रुपए जमा करके वॉशिंग मशीन दिया है, जो कि वॉशिंग मशीन में हम जो गिफ्ट देते हैं वो तो दे ही रहे हैं। पहला गिफ्ट क्रॉकरी दे रहे हैं, दूसरा बोट कंपनी का एक नेकबैंड दे रहे हैं और साथ ही साथ तीसरी चीज दे रहे हैं सेलो कंपनी का बॉटल का सेट। साथ ही साथ लकी ड्रॉ चल रहा है, आप सबको पता ही है, तो लकी ड्रॉ में भी शामिल कर रहे हैं। तो लकी ड्रॉ में पर्ची डाल दीजिए, जो आपकी पर्ची आती है। हमारे स्टोर की लोकेशन जामा मस्जिद सराफा चौक, शोभित रेस्टोरेंट के पास, पंकज इलेक्ट्रॉनिक, इतवारा रोड, भोपाल।